बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंग्लिश स्टडीज़ विद मोहसिन मुनीर। तो स्टूडेंट्स, आज हम एक बहुत ही अहम वीडियो आपके साथ लेके आए हैं। एक बेसिक लेवल पे जो प्राइमरी लेवल के स्टूडेंट्स होते हैं, जो स्कूल गोइंग किड्स हैं, जो बच्चे हैं, हम उनको ABC तो याद करवाते हैं, उसके 26 अल्फ़ाबेट जो हैं वो तो याद करवाते हैं, लेकिन उसमें जो वाउल साउंड्स होती हैं जैसे A E I O U, इनकी साउंड समटाइम एक ही नहीं होती। ठीक है ना, कॉन्सोनेंट जो है उसकी तो साउंड एक जैसी होती है अक्सर, लेकिन इसकी डिफरेंट भी होती है। तो स्टूडेंट्स को जो छोटे लेवल पे जो बच्चे होते हैं प्राइमरी लेवल पे या मिडिल लेवल पे, तो उनकी इंग्लिश सब्जेक्ट को अच्छा करने के लिए सबसे पहले जो अहम चीज़ होती है उनकी वो रीडिंग स्किल जो है ना वो अच्छी डेवलप करना ज़रूरी होती है। तो अक्सर जो है स्टूडेंट्स इसके बाद के मतलब जो मैट्रिक लेवल के भी उनको इस चीज़ में बहुत सी कन्फ्यूजन नज़र आ रही होती है कि रीडिंग एक्यूरेसी नहीं होती कि किस वर्ड को किस तरह से सही तरह से प्रोनाउंस किया जाए। ठीक है, तो स्टूडेंट आज मैं इस सिलसिले में जो है आप लोगों के से बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो शेयर करने जा रहा हूँ। ए जो है इसको हम ए ही पढ़ा देते हैं, ए से एप्पल बस। इसके अलावा बच्चा जब इसकी डिफरेंट किस्म की और भी साउंड्स देखता है तो ही गेट्स कन्फ्यूज्ड। तो इसके मतलब मैं थोड़ी उस लेवल पे बताने की कोशिश करूँगा। ये कोई आवाज़ें दो तीन, ठीक है ना, इनको कंसीडर करें इस तरह का कि बच्चों को जो है ना उस इस तरह का एक्सपीरियंस जो है उनके साथ शेयर करें। होपफुली दे विल लर्न इट। तो स्टूडेंट, हमारे पास ए की आवाज़ जो है ये आ की आवाज़ भी होती है, यानी कि एक लॉन्ग वाउल साउंड आ। इसके लिए अगर आप इस तरह से भी समझा सकते हैं, जैसे अलिफ मद दा की आवाज़ नहीं होती उस तरह से, जैसे पास्ट, PAST, पास्ट। तो इसकी ये देखें, जो ए की आवाज़ जो है ये एक लंबी आवाज़ है आ की साउंड, यानी कि अलिफ मद दा की सेंस में भी आप कह सकते हैं पास्ट, फिर हार्ड, फिर फास्ट, फिर लार्ज। ठीक है, तो स्टूडेंट इस तरह आप बता सकते हैं कोई स्कूल गोइंग प्राइमरी लेवल के बच्चों को या उससे अपर लेवल के भी कि ये आ की आवाज़ देती है। ठीक है, एक लॉन्ग वाउल साउंड है ये। अलिफ मद्दा की आवाज़ की सेंस में भी आप उनको समझा सकते हैं। अगर इंग्लिश IPA फोनेटिक्स की अगर बात की जाए तो उसमें IPA जो है इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फ़ाबेट, उसमें इस साउंड को इस तरह से लिखा जाता है। लेकिन आपने सिर्फ इसी सेंस में बच्चों को जो है ना सिखाना है, तो जो है ना ये बात की चीज़ है। इसके अलावा ए की आवाज़ उनको स्टूडेंट्स आप ये बताएं कि ए जो है समटाइम ये थोड़ा सा ओ की सेंस में भी पढ़ा जाता है, यानी कि आपने अपने लिप्स जो है ना उनको थोड़ा सा राउंड करके बोलना होता है, गोल करके। जैसे जिस तरह ये वर्ड है ना WATER, ये इसकी प्रोनाउंसिएशन है वाटर। ठीक है ना, ये वाटर नहीं है स्टूडेंट्स। अगर आप इसकी प्रोनाउंसिएशन चेक करें तो ये जो ए है, W के बाद जब आ रहा हो या WH वगैरह के बाद जहाँ पे भी आ रहा हो ए, तो आप बच्चों को बता सकते हैं तो ए की साउंड आपने आ नहीं पढ़नी या ए नहीं पढ़नी, ये राउंड करते हैं थोड़ी, जिस तरह ओ की नहीं होती ओ। ठीक है ना, जिस तरह वाटर, वॉट। ये नहीं कहना कि व्हाट इज़ योर नेम, व्हाट इज़ योर नेम। इस तरह वॉश, धोना। वॉच, बच्चों ने घड़ी पहननी होती है। वॉच नहीं इसको सीधा सीधा कहना, W के बाद आ रहा है ना, आपने इसको थोड़ा सा लिप्स राउंड करके बोलना है। इसी तरह ये ए जो है ना इस तरह ओ की सेंस में ऐसे वर्ड के स्टार्ट में भी आवाज़ देता है, जैसे ऑल, ऑल्सो, आई एम ऑल्सो फाइन। ठीक है ना, आल्सो नहीं सीधा सीधा बोलना। ठीक है, तो ऐसे वर्ड्स में W के बाद WH के बाद ए आ रहा हो या स्टार्ट में इस तरह ए के साथ L अगर आ रहा हो, तो ये भी राउंड थोड़ा सा आपने साउंड को करना है, लिप्स को गोल करना है इसमें। तो स्टूडेंट उसके बाद ए की आवाज़ जो है ना ये ए की आवाज़ भी होती है। जैसे ये तो आप बच्चों को अक्सर जो है ना पढ़ाया जाता है, जैसे ए से एप्पल, तो एप्पल जो है ना ए की आवाज़ है। बेसिकली इसको जो नेटिव इंग्लिश स्पीकर्स हैं वो इस तरह बोलते हैं, ये इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फ़ाबेट में लिखी जाता है, इसका सिंबल ए और ई को इकट्ठा लिखते हैं। ये बेसिकली साउंड वो इस तरह बोलते हैं ए। ठीक है ना, तो आप बच्चों को ए की आवाज़ सिखा सकते हैं। जैसे एप्पल है या ये दरमियानी साउंड है, हैट, बैट, कैट, बैग। ठीक है, तो ये ए की आवाज़ है। अगर आप नेटिव इंग्लिश स्पीकर्स की बात करें वो थोड़ा सा इसको ना इस तरह मिक्स करते हैं ए और ई को, जैसे हैट, बैट, कैट, वेयर इज़ द कैट। ठीक है ना, ए और ई को थोड़ा सा है ए साउंड ही ज़रा आप बच्चों को इस तरह से बता सकते हैं, बैग। तो स्टूडेंट इस तरह से आप स्टूडेंट छोटे लेवल के जो इनिशियल लेवल के बच्चे हैं, जो प्राइमरी लेवल के, मिडिल लेवल के, उनको आप इस तरह से ये सिखा सकते हैं।
उनकी कन्फ्यूजन काफ़ी हद तक कम होगी, उनकी रीडिंग स्किल जो है वो भी अच्छी होगी। तो है उसके बाद आप रीडिंग अंडरस्टैंडिंग की तरफ उनको ले जा सकते हैं। पहले रीडिंग स्किल का अच्छा होना भी बहुत ज़रूरी है। स्टूडेंट्स, इफ़ यू हैवन सब्सक्राइब माई चैनल, काइंडली सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट द बेल आइकन सो दैट यू मे हैव मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाइक दैट। अल्लाह हाफिज़। मिलेंगे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ इस तरह से।